दोस्तों, एक बार ट्रेन की पटरी को ज्वालामुखी के ऊपर बना दिया जाता है, ये देखने के लिए कि इंडिया, चाइना और पाकिस्तान के अंदर ऐसी कौन सी ट्रेन है जो बिना जले इस ज्वालामुखी के ऊपर से निकल जाएगी। नंबर 3 पर भेजी जाती है पाकिस्तान वाली ट्रेन। पाकिस्तान वाली ट्रेन जैसे ही ज्वालामुखी पर चढ़ती है, जलकर राख हो जाती है। चलो कोई बात नहीं। नंबर 2 पर भेजी जाती है चाइना वाली ट्रेन। चाइना वाली ट्रेन भी आती तो है फुल स्पीड से, लेकिन इसका भी वही हाल होता है जो पाकिस्तान वाली ट्रेन का हुआ है। और अब बारी आती है इंडिया वाली ट्रेन की, मगर वो देखने से पहले सभी इंडिया वाले जल्दी से वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो, और साथ ही कमेंट में 3 इंडियन फ्लैग भी भेज देना। अब नंबर 1 पर भेजी जाती है इंडिया वाली ट्रेन। इंडिया वाली ट्रेन आसानी से ज्वालामुखी पार कर जाती है।